नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल फैक्ट्स हिंदी में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सर्दी, जुकाम और कफ की समस्या को दूर करने का एक बहुत ही आसान सा असरदार घरेलू नुस्खा। तो दोस्तों, इस नुस्खे के बारे में बताने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो की सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, सर्दी जुकाम वैसे तो बहुत ही साधारण सी बीमारी है और एक नॉर्मल सी दवा लेने पर भी ठीक हो जाती है, लेकिन कभी कभी ये आम बीमारियां अगर इन पर ध्यान नहीं दिया जाए तो बहुत ही घातक सिद्ध हो सकती हैं और इसीलिए इनका इलाज भी समय पर और सही तरीके से करना चाहिए। दोस्तों, ये बीमारियां वैसे तो छोटी हैं लेकिन अपने साथ कई बीमारियों को लेके आती हैं। इनसे कई प्रकार की समस्याएं होती हैं जैसे कि सिर दर्द, बलगम, बदन दर्द आदि अन्य अनेक प्रकार की समस्याएं सर्दी जुकाम के कारण हो सकती है। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में तो सर्दी जुकाम की बीमारी और भी ज़्यादा हो जाती है और इस समय इसका इलाज समय पर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जो नुस्खा लेकर आए हैं वह बहुत ही कारगर है, बहुत ही लाभदायक है। तो यदि आप भी सर्दी जुकाम से परेशान हैं तो आप इस नुस्खे का प्रयोग ज़रूर करें, या अगर किसी को भी आपके घर में सर्दी या जुकाम की समस्या होती है तो उसे इस नुस्खे का प्रयोग करने के लिए एडवाइस करें। तो दोस्तों, इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए रहेगी काली मिर्च या काली मिर्च का पाउडर। आप चाहे तो घर पर भी काली मिर्च को पीसकर उसका पाउडर बना सकते हैं। इसके साथ ही आपको चाहिए अदरक का रस, शहद और 3 से 4 तुलसी के पत्ते। तो दोस्तों, आपको करना ये है कि सबसे पहले तो आपको एक बाउल ले लेना है। अब इस बाउल में आप सबसे पहले ये तुलसी के पत्ते डाल दें और तुलसी के पत्ते डालने के बाद आपको इसमें आधा चम्मच काली मिर्च मिलानी है और इसके साथ ही आपको इसमें आधा चम्मच अदरक का रस मिलाना है और इसके बाद आपको इसमें लगभग आधा चम्मच शहद मिलाना है। दोस्तों, अब इन सभी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप चाहें तो तुलसी के पत्तों को पीस भी सकते हैं, वैसे आप नहीं पीसेंगे तो भी चल जाएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा नुस्खा बनकर तैयार हो चुका है। इस नुस्खे का प्रयोग आपको दिन में 2 से 3 बार में करना है। दोस्तों, यदि आपकी नाक बह रही है तो वह भी इस नुस्खे का प्रयोग करके ठीक हो जाएगी। तो यदि आपको सर्दी जुकाम हो रहा है तो आप इस नुस्खे का प्रयोग ज़रूर करें और यदि आपको हमारा यह नुस्खा पसंद आया हो, हमारे द्वारा बताए गए उपाय पसंद आए हों तो हमें कमेंट की सहायता से ज़रूर बताएं और इसके साथ ही लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह के कुछ रोचक तथ्यों को जानने के लिए देखते रहिए फैक्ट्स हिंदी।